ॐ ह्रीं नमः श्री बटुक-हृदयदेव शिरोदेव शिखादेव कवचदेव नेत्रदेवास्त्रदेव ईशान तत्पुरुष अघोरवामदेव सद्योजात पंचवक्त्र असितांगभैरव रुरुभैरव चण्डभैरव क्रोधभैरव उन्मत्तभैरव कपालभैरव भीषणभैरव संहारभैरव भूतनाथ आदिनाथ आनन्दनाथ सिद्धशाबरनाथ सहजानन्दनाथ निस्सीमानन्दनाथ परात्पर गुरु परमेष्ठि गुरु गुरुडाकिनी पुत्र राकिनी पुत्र लाकिनी पुत्र काकिनी पुत्र शाकिनी पुत्र हाकिनी पुत्र मालिनी पुत्र देवी पुत्र उमा पुत्र रुद्रपुत्र मातृपुत्र ऊर्ध्वमुखी पुत्र अधोमुखी पुत्र ब्राह्मी पुत्र बटुक माहेश्वरी पुत्र बटुक वैष्णवी पुत्र बटुक कौमारी पुत्र बटुक इंद्राणी पुत्र बटुक महालक्ष्मी पुत्र बटुक महालक्ष्मी पुत्र बटुक वाराही पुत्र बटुक चामुंडा पुत्र बटुक हेतुक त्रिपुरांतक वेताल अग्निजिह्व कालांतक कराल एकपाद भीमरूप अचल हाटकेश श्रीकंठेश अनंतेश सूक्ष्मेश त्रिमूर्तिश अमरेश अर्धीश भारभूतीश अतिशीश स्थाण्वीश हरेश झिंटीश भौकितकेश सद्योजतेश अनुग्रहेश अक्रूरेश महासेनेश क्रोधीश चण्डेश पंचान्तकेश शिवोत्तमेश एकरुद्रेश कूर्मेश एकनेत्रेश चतुराननेश अजेश शर्वेश सोमेश लांगलीश दारुकेश अर्धनारीश्वर उमाकान्तेश आषाढीश दण्डीश अन्द्रीश मीनेश लोहितेश शिखीश छागलेश विरण्डेश महाकालेश बालेश भुजंगेश पिनाकीश खड्गीश बकेश श्वेतेश भृग्वीश लकुलीश शिवेश संवर्तकेश योगिनी सहित द्युस्थ योगीश्वर योगिनी सहित अंतरिक्ष योगीश्वर योगिनी सहित भूमिस्थ योगीश्वर सुशक्तिक योगिनी सहित सर्वयोगिन नमस्ते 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 स्वाहा इति श्री बटुक भैरव खड्गमाला स्तोत्रम् संपूर्णम्।